आओ आओ आओ, दिखाओ दिखाओ दिखाओ। आ मेरा बेटा, इधर आ इधर आ इधर आ इधर आ। आ जाओ आ जाओ आओ। ओ ये ना बहुत छोटा सा था, तो मैं ऐसे पाल रही थी, और इसका भाई भी था पर उसकी डेथ हो गई थी, पर ये सर्वाइव कर गया था। तो आज मैं बहुत दिनों बाद इसे मिलने आई तो बहुत खुश हो रहा है।